हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग। आज लोग हम जा रहे हैं घूमने के लिए। हमारे साथ है जोयदा, ये है तापोश, ठीक है ना। तो चलो वीडियो के साथ बने रहे, चलते हैं फिर। गाइस हम लोग अभी इधर रुके हैं भाई। अपना जोयदा इंट्रो लेने वाला है इधर भाई। देखो भाई, जोयदा अभी इंट्रो लेगा, देख लो। गाइस अभी हम लोग इधर रुके थे तो इधर जोयदा इंट्रो देने वाला है, लेकिन जोयदा बोल रहा है इंट्रो क्या दे उसको कुछ आइडिया दो। सोच रहा है, मतलब जोयदा भी सोच रहा है क्या इंट्रो दे दे, मतलब फर्स्ट वीडियो अपलोड करेगा तो इंट्रो कैसा देना है, तो वही सोच रहा है अभी भी, ठीक है ना। फिर वीडियो स्टार्ट कर दिया, देखो मतलब फिर करने गया फिर रुक गया, ठीक है, फिर रुक गया गाइस। फिर जोयदा मतलब चेक कर रहा है कहाँ पे अच्छा क्वालिटी आता है, तो इंट्रो लेने के लिए अच्छा क्वालिटी भी चाहिए, तो अच्छी क्वालिटी के लिए देख रहा है इधर उधर। तो देखो, ये देखो फिर यहाँ पे सेट थोड़ा कैमरा हमारा कुछ आ गया गाइस। ये देखो अभिजीत है, इसका भाई, वो कैमरा सेटिंग कर रहा है कैमरा का, तो शूट करने के लिए रेडी है हम लोग। भी जयरा के साथ जा रहे हैं शूट करने के लिए, तो मालूम नहीं, सोच रहा है अभी फर्स्ट हम ब्लॉग शूट करेंगे भैया का चले तो वीडियो अपलोड करेगा, तो इसलिए भाई सोच रहा है अभी भी। जोयदा सोच रहा है तो क्या इंट्रो देना है क्या, ये लो फिर इंट्रो देना स्टार्ट, ठीक है ना। फिर रुक गया, मतलब इंट्रो दे रहा है, मतलब ये देखो फिर से इंट्रो स्टार्ट कर दिया, मतलब फिर अटक गया, मतलब हो ही नहीं रहा है। तो फाइनली इंट्रो खत्म। तो अभी हम लोग निकल रहे हैं इधर से, ठीक है।
गाइस अभी हम लोग गौतम मोड़ चलाए भाई, तो गौतम मोड़ पार हो चलेंगे फिर चलते हैं फिर से। तो ज़्यादा तो चल रहा है, सामने कोई मस्त भगा रहा है, हम भी भगा रहे हैं मतलब फिर से। तो चलो आप लोग तो वीडियो के साथ बने रहे, चलते हैं फिर। हेलो भाई, तुम्हारे साथ कभी ऐसा हुआ क्या, मतलब तुम्हारे घर के बाहर कोई रेलगेट है, मतलब आप जब भी जाते हो तो तभी उस गेट में रुक मतलब रोकना पड़ता है। मेरे साथ भी ऐसा होता है, मतलब जब भी मैं जाता हूँ तभी रेलगेट में रोकना पड़ता है। तो ट्रेन चलते है उसके बाद ही रेलगेट रुकता है गाइस, मतलब आज नहीं है, आज का दिन अच्छा है शायद से, तो इसीलिए या दिन अच्छा है या टाइमिंग अच्छा है पता नहीं, मतलब कहीं बोले तो इतना टाइम, मतलब आज रेलगेट नहीं पड़ा है इसीलिए अभी तक चलते हैं फिर देखते हैं और क्या सीन बनता है। गाइस तो हम लोग गाजलदुआ की तरफ चल रहे हैं, मतलब गाजलदुआ रोड के आगे हम लोग जाने में थोड़ा बहुत लगेगा, तो अभी इधर रोड खाली है, थोड़ा भागा रहे हैं और पूरा वीडियो को थोड़ा फास्ट फास्ट करके वीडियो को अगर जितना चाहिए उतना स्लो करके अगर वीडियो प्ले करता तो ज़्यादा टाइम लगेगा, मतलब फिर भी पूरा शायद से नहीं दे पाऊँगा, देखते जितना दे सकता हूँ वीडियो को, ठीक है ना। तो चलो गाइस, गाइस अभी हम लोग फ्यूल डाल रहे हैं, मतलब हम गाड़ी का ज़्यादा पेट्रोल भी नहीं है, पेट्रोल भी भरना पड़ेगा, क्या करें घूमने निकले हैं तो पेट्रोल तो डालना पड़ेगा ही, अगर पेट्रोल नहीं डालेंगे तो चलेगा कैसे, इसको भी तो खिलाना पड़ता है ना। तो गाइस फाइनली जोयदा का पेट्रोल डालना हो गया, मैं भी अभी डाल रहा हूँ, ज़्यादा नहीं 200 का ही पेट्रोल डाल रहा हूँ, ऐसे नहीं है गाइस क्या करे। तो फाइनली गाइस पेट्रोल डाल रहा है, हाँ भैया देख ही सकते हो, ये देखो गाइस हो गया अपना 200 का पेट्रोल। 200 হ্যাঁ হুম চলে যাবে।
गाइस चेक करो गाइस इधर जो हम लोग तो निकल गए हैं ये भाई साहब इधर से ये निकल जाएगा साइड से ये तो फंस गया निकल गया चल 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 चलो निकल আমার ক্যামেরা অতি অফ হয়ে গেছে 30 মিনিট নিয়ে অতি অফ হয়ে গেছে গাইস गिर गया गाइस खतरनाक तो